देश और दुनिया से जुड़ी खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली हमारी हर एक लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। देश के कई हिस्सों में बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। कई जगहों पर लोगों को जान बचाने के लिए भी जूझना पड़ रहा है। शनिवार को मुंबई के पास वसई में छिंदछोटी झरने में पिकनिक मनाने गए एक व्यक्ति की मौत हो गई और काफी लोग फंस गए। मौसम विभाग ने आज और कल महाराष्ट्र के कई हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। रविवार को महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, गुजरात, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम के कुछ हिस्सों में भी भारी बारिश की आशंका जताई गई है। मुंबई में अगले 4 दिनों तक भारी बारिश हो सकती है। मुंबई में कुछ जगहों पर अगले 48 घंटों में बहुत अधिक बारिश हो सकती है। रविवार को हुई बारिश की वजह से मुंबई की कई सड़कों पर पानी भर गया, जिससे ट्रैफिक की समस्या भी हुई। वहीं सोमवार की सुबह भी मुंबई के कुछ हिस्सों में बारिश हुई। रविवार को मुंबई के पास वसई में छिंदछोटी झरने में पिकनिक मनाने गए लोग भारी बारिश की वजह से फंस गए थे। एक अधिकारी ने बताया कि राष्ट्रीय आपदा मोचन बल (एनडीआरएफ), अग्निशमन दल और स्थानीय पुलिस की टीमों ने लगभग 100 लोगों को बचाया। वहीं तेलंगाना में भी अगले 4 दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। उत्तरी तेलंगाना में बहुत अधिक बारिश हो सकती है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।